अच्छे से घुमाना जल्दी। हो गया लगा के रखो। आवाज मत निकाल। बच्चा आ गया कल से जानने का नहीं।
ले ले हाँ ऐसा आराम चल ऊपर अभी तेरे को बताता हूँ फिर स्प्राइट का नाम है ते आखरी नटला टाईट करून ते ना बस काम कहानी याला गुस्सा मत होना भैया वाला पूछे और स्टिंग कुछ नहीं कब खबर सर पहुंचने जो है भाई एक किलो आलू ले डालो 10 किलो एरिया बीच में जिंदगी हरिया मिर्ची हो जाएगी बाबू भैया 9 किलो की मशीन है 8 किलो की मशीन नहीं आ रही लग रहा है कर क्या रहा है रे किलो की दिख रहा है मतलब फैजल आजा हटे तक ठंडे पे गोपाल पालता रहते जब यहाँ ठंडा है तो कर रहा था तो एकदम भयंकर ठंडा चल बढ़ ले आप यहाँ